गाइस, आज हर्ष कुछ अनबॉक्सिंग कर रहा है। रुक जा भाई, अब बता क्यों रहा है। यहाँ पे हमें गाइस कुछ अनबॉक्स होने वाला है। देखते हैं क्या अनबॉक्सिंग हो रहा है। तो देखते हैं फिर। थोड़ा सब कुछ साफ कर ले। गेंडू राम को बहुत ज्यादा जल्दी है गाइस। क्या बोल सकते हैं सब बच्चा लोग को, आजकल का बच्चा लोग। कर देखते हैं क्या है इसमें। कुछ क्या है बताओ तो सही। कुछ ब्रोचर है। किस कंपनी का ब्रोचर है जरा वो दिखाओ। स्विफ्ट स्विफ्ट। जीएसटी। ये अलिस्टा का है गाइस, जो डिफेंस पार्टनर है हमारे। उनका ब्रोचर है डीजीक्यूए का। ये कितना मस्त लग रहा है। C295 मेड इन इंडिया। चल भाई। ये RF केबल है गाइस। लेयर है। चाइना वाला है भाई। एक ESP32 है गाइस। ESP32 है गाइस ये। ये कुछ RF कनेक्टर्स है इसमें। ये गाइस पॉकेट VNA है, जो कि इसको हम लोग अपने पीसी से कनेक्ट करके इसका डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे। ये एज अ सिग्नल जनरेटर भी हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। और कुछ इसके साथ इसका वो कैलिब्रेशन किट वगैरह है। तो इसको हम लोग देखते हैं गाइस। अभी फिलहाल के लिए इस ब्लॉग में साइड ही रखते हैं। ये कोई पैम्पलेट है। ये सब RF केबल है गाइस। काफ़ी थिन है। सब कनेक्टर्स है। तो जल्दी निकाल सकते हैं यार, इतना क्या। एंटीना। PCB एंटीना है गाइस। कैन सी दिस इज कॉल्ड LPDA एंटीना। These are another cable assembly. And this is what we think that this is what we got from Alista DGQA. I think this is a participation certificate. I think so. This would be there. How just track that. Rest we have nothing in our box. तो गाइज आज का बस इतना ही था। कुछ अनबॉक्स था हमारे पास। तब तक के लिए बाय बाय। सी यू।